दर्शन प्यासी दिन सरात चितवो अंधन नीत खोल कपट गुर मेलिया नानक हर संग मीत तू चो सज्जन मेलिया सिस उतार नैन महंजे तस दे कद पसी दीदार देख जी मंगुर तेरा दर्शन देख जी मां गुर तेरा देख मां गुर तेरा देख मां गुर तेरा दर्शन देख जी मां गुर तेरा पूर्ण कर्म होए प्रभ मेरा एह बिनंती सुन प्रभ मेरे देह नाम कर अपने चेरे अपनी शरण राख प्रभ दाते गुर प्रसाद किन विरले जाते सतगुरु तेरा मैं देख देख जीवा सतगुरु तेरा देख देख जीवा सतगुरु तेरा तेरा मैं देख देख जीवा
प्रसाद किन बिर ले जाते सुनो बिनो प्रभु मेरे मीता चरण कमल वसे मेरे चीता नानक एक कर अरदास विसरना ही पूर्ण गुणतास गुर की प्रतीत जी जिस दे मन विच है पाई गुर की प्रतीत जी Thank you.
ਕੇ ਮਨ ਗੁਰ ਕੀ ਪ੍ਰਤੀਤ ਤਿਸ ਜਿਨੀ ਆਵੇ ਹਰ ਪ੍ਰਭਜੀਤ। ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰ ਯੋਗ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਉੱਚੀ ਸੁੱਚੀ ਅਤੇ ਨਿੱਘੀ ਗੋਦਾਨੰਦ ਮਾਣ ਰਹੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਸਤਸੰਗ ਜੀਓ, ਜਿੱਥੇ ਆਪ ਜੀ ਮਾਈ ਭਾਈ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪ੍ਰੇਮੀ ਜਨ ਦੂਰੋਂ ਨੇੜਿਓਂ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਧੰਦੇ ਧੰਦਾਰਾਂ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਅਮੁੱਲ ਘੜੀਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਲਗਾ ਕੇ ਸਵਲਿਆਂ ਕਰਨ ਦੀ ਖੇਚਲਾ ਜਾਨੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰ। ਜਦੋਂ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਚੱਲ ਕੇ, ਕਈ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਜਾ ਕੀ ਮਿਲਦਾ, ਜਦੋਂ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਘਰ ਚੱਲ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਉਦੋਂ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਦੀਆਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਜੁੜਨਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਟੁੱਟਣਾ ਮੌਤ ਹੈ। ਫੁੱਲ ਜਾਣੀ ਫਲ ਪੱਤਾ ਉਨੇ ਚਿਰ ਹੀ ਹਰਾ ਰਹਿੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਦਰਖਤ ਦੀ ਟਾਹਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਫੁੱਲ ਜਾਂ ਪੱਤਾ ਦਰਖਤ ਦੀ ਟਾਹਣੀ ਨੂੰ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦਾ, ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਟੁੱਟੇ ਫੁੱਲ ਟੁੱਟੇ ਪੱਤੇ ਨੂੰ ਪੈਰਾਂ ਥੱਲੇ ਮਸਲ ਦਿਆ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਸਿੱਖ ਦੀ ਉਨੇ ਚਿਰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਆਓ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਪ੍ਰਤੀਤ ਕਹਿ ਲਓ, ਸ਼ਰਧਾ ਕਹਿ ਲਓ, ਭਰੋਸਾ ਕਹਿ ਲਓ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਹਿ ਲਓ। ਹਰ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਪੁਰਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਧਾਰਨੀ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮਨ ਦੀ ਨਿਰਮਾਨਤਾ, ਮਨ ਦੀ ਗਰੀਬੀ। ਮੰਦਾ ਜਾਣੇ ਆਪ ਕੋ ਅਵਰ ਭਲਾ ਸੰਸਾਰ, ਕਬੀਰ ਹਮਨੀ ਚੰਗੇ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕੋਏ। ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਮਨੀ ਚੰਗੇ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕੋਏ, ਪ੍ਰਣਵਤ ਨਾਨਕ ਤਾਰੇ ਸੋਏ। ਕਬੀਰ ਸਭ 'ਤੇ ਹਮ ਬੁਰੇ, ਹਮ ਤਜ ਭਲੋ ਸਭ ਕੋਏ, ਜਿਨ ਐਸਾ ਕਰਬੂ ਜੇ ਅਮੀਤ ਹਮਾਰਾ ਸੋਏ। ਪਾਣੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨੀਵੇਂ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਵਹਿੰਦਾ, ਨਿਵਾਣ ਨੂੰ ਵਹਿੰਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਰਧਾ ਆ ਜਾਏ, ਮਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸ਼ਰਧਾ, ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ, ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਮਨ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਨਿਰਮਾਨਤਾ, ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸ਼ਰਧਾ, ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਚਿੱਤ ਦੀ ਇਕਾਗਰਤਾ। ਜਿੱਥੇ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਜਾਣ ਉੱਥੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਹੋ ਜਾਇਆ ਕਰਦੀਆਂ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ, ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਸੀ, ਪੂਰਨਮਾਸ਼ੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਸੰਤਾਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਗਏ ਸੀ, ਲੰਗਰ 'ਚ ਰੋਟੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਚਲੇ ਗਏ। ਰੋਟੀਆਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਥੇਰੀਆਂ ਰੋਜ਼ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਵੇਰੇ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਛਕਦੇ ਹਾਂ, ਦੁਪਹਿਰੇ ਛਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਬੈਠਣਾ, ਸਮਾਂ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹਰੀ ਜਸ ਹਰੀ ਕੀਰਤਨ ਵਿੱਚ ਲਾਉਣਾ, ਐਸਾ ਕੀਰਤਨ ਕਰ ਮਨ ਮੇਰੇ, ਈਆਂ ਊਹਾਂ ਜੋ ਕੰਮ ਤੇਰੇ। ਐਸਾ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣ, ਐਸਾ ਕੀਰਤਨ ਕਰ ਜੋ ਤੇਰਿਆ ਤੇਰੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਮ ਆਉਣਾ, ਤਾਂ ਅਗਲੀ ਦੁਨੀਆ ਭਾਵ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਹੈ। ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਚਲੇ ਗਏ, ਕੀ ਹਾਸਲ ਹੋਇਆ, ਸਮਾਂ ਵੀ ਕੱਢਿਆ, ਗੁਰੂ ਘਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਵੀ ਆਏ ਅਤੇ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਉਠਾਇਆ। ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਬੱਚਾ ਕੋਈ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਕਹੇ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਇਆ, ਹੱਥਾਂ ਸਕੂਲ ਨੂੰ ਲਾਇਆ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣਨੀ, ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਮਾਸਟਰ ਦਾ ਲੈਕਚਰ ਸੁਣਿਆ ਤਾਂ ਗੱਲ ਬਣਨੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਮਰੀਜ਼ ਕਿਸੇ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਹਸਪਤਾਲ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਆ ਜਾਏ, ਜੀ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਦਵਾਈ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਸਪਤਾਲ ਦੀਆਂ ਕੰਧਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਰਾਜ਼ੀ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਦਵਾਈ ਨੇ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾਇਆ ਕਰੋ। ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਅਸਲੀ ਸਰੋਤੇ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਕੇ ਸਤਸੰਗ 'ਚ ਬੈਠਦੇ ਨੇ, ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਅਰਦਾਸ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਇਹ ਤਿੰਨ ਬੰਦੇ ਗੁਰੂ ਘਰੋਂ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਉਠਾ ਸਕਿਆ ਕਰਦੇ। ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ? ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਸ਼ੰਕਾਵਾਦੀ ਪੁਰਸ਼, ਸ਼ੰਕਾ ਹੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ,
सत्संग जी महात्मा के बचना की शंका करी जाना, गुरु के बचना की शंका करी जाना। शंकावादी पुरश माफ करना गुरु की संग, शंकावादी पुरश गुरु पर फायदा नहीं उठा सकया करता। अपने हिरदे गुरबाणी के बचना थान दिया करो। पांजा की गल बननी शंकावादी सत्संग जी, दूजे नंबर से अग्ञानी पुरश जिन्हों ज्ञान ही नहीं है माफ करना, तीजे नंबर से सत्संग जी अशरदक पुरश। ये तीन किस्म के बंदे गुरु घरों फायदा नहीं उठा सकया करते। गुरु घर च आना, आके बहना, फिर सुनना, प्रभु की उस्तर करो संत मीत, सावधान एकाग्र चीत। शरदा विच बड़िया बड़िया बरकतां ने, बड़िया बड़िया शक्तियां ने। एक गल पले बन लो, ये भुल ना जायो जी, गुरु की संगत पूर्णमाशी का कीर्तन सुन के जाया करो। जे घर बीमारी है तो बीमारी चकी जाएगी, घर जे गरीबी है गरीबी दूर हो जाएगी। पर याद रखना, ये जिन्हें जिन्हें परमेश्वर भुल गए, चार कौड़ियाँ आ गई भुल गए, पर उन्होंने वास्ते भी क्या है, कत्तक कर्म कमावणे दोष न काहू योग, परमेश्वर ते भुलियां व्यापन सबे रोग। संत महाराज जिन्हां दी बरसी नेड़े आ रही है, 5 अगस्त नूं राड़ा साहब, 26 अगस्त सवेरे समाप्ति होनी है। इस दिन एक रूहानियां दा सूरज गुरु की संग जो 1905 च निकलिया, आलोवाल पिंड पटियाले दे नेड़े पैंदा, 1975 नूं ओ रूहानियां दा टिमटमाउंदा सूरज सदा लई अलोप हो गया। महापुरख राड़े वाले अक्सर क्या करदे सन, कदे करके तां देखो, अजे ते साडा अमृत वेला ही नहीं बणिया। जदों अमृत वेला ही नहीं बणिया, फिर नितनेम दी गल तां दूर रह गई। एक अमृत छको, अमृत वेले जागो, अमृत वेला। फिर तीजे नंबर ते अमृत वेले दा नितनेम करो। सत्संग जी फिर धर्म की किरत करो, नाम जपो, वंड छको, ते गुरु घर की सेवा करो। सत्संग जी जदों इस शरीर नूं संत महाराज की संगत मिली, दो ही मेरे दास दे महापुरखा अगे दो बेनतियां सन। संत कहन लगे कि काका की पुछना चाहना, अज जमाना बदल गया, अजकल संत किसी ने 2 बजे तो सुरब दे शब्द पढ़ ले तो संत, एक शब्द की कथा कर ली तो संत। साधगिरी संतगिरी बड़ी दूर है, वाट हमारी खरी उड़ीनी, खंडे हूँ तिखी बहुत परीणी, तै ऊपर है मार्ग मेरा, कह फरीद नाम समया समाल सवेरा। भगतों की चाल निराली, चाला तो निराली भगतों केरी, बिख मार्ग चलना, लभ लोभ हंकार ता तृष्णा बहुता नहीं बोलना, कन्यो तिखी वालों निकी एत मार्ग जाना। बेनती की जी, बाबा जी मन बड़ा अशांत रहिंदा, दुखी रहिंदा। संत महाराज ने क्या, काका दुख तो दुनिया च है ही नहीं। सत्संग जी कह लगे, दुख कित्थे है, दुख तदे जां विसर जाए। पर एक गल याद रखियो, जे नाम जपोगे ना, सिमरन करोगे, सेवा करोगे, गरीबियां शरीबियां तुहाडे घरां च नहीं रहणियां। एक वारी कह दिओ वाहिगुरू, ते जे नाम ना जपिया, ये कोठियां कारां ते ये वड्डे वड्डे सुखना, जे नाम ना जपिया, ये भी तुहाडे घरां च नहीं रहणे। एक वारी कह दिओ वाहिगुरू। माफ करना, दास ने बड़े बड़े डिगदे भी देखे ने, बड़े बड़े चढ़ते भी वेखे ने। साढ़े पिंड एक तुलसा सिंह नंबरदार हुंदा सी, पिछे
ਹੂਲਪੁਰ ਪਿੰਡ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਪੰਜ ਮਰਬੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਸਮਿਆਂ 'ਚ। ਘੋੜੀ ਪਿੰਡ 'ਚ ਇੱਕ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਰੱਬ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕਰੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੋਮੇ ਦਾ ਰੋਗ ਲੱਗ ਜੇ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਦਿਓ ਬਾਹਰ। ਉਹ ਘੋੜੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹਿਆ ਸੀ, ਸਵਾਰ ਸੀ, ਪੈਸੇ ਲੱਗਾ ਗਿਣਨ। ਇੱਕ ਰੁਪਈਆ ਨਾ ਉਹਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚੋਂ ਖਿਸਕ ਕੇ ਪੁੰਜੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ। ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਨੰਬਰਦਾਰਾ ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਰੁਪਈਆ ਪੁੰਜੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ। ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਇੱਕ ਰੁਪਈਏ ਦੀ ਕੀਮਤ ਬੜੀ ਸੀ। ਤੋ ਸਤਿਸੰਗ ਨੰਬਰਦਾਰ ਮਾਇਆ ਦੇ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਬੋਲਿਆ, ਹੋਮੇ 'ਚ ਬੋਲਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੰਬਰਦਾਰ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਪੈਸਾ ਖਿਸਕ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਨਾ, ਨੰਬਰਦਾਰ ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਚੱਕਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੁੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਚੱਕਦਾ। ਮੇਰੇ ਅੱਖੀਂ ਦੇਖੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਛੱਡ ਕੇ ਪੇਵੇ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਜਾ ਗਏ। ਉਹ ਨੰਬਰਦਾਰ ਦੇ ਪੰਜ ਮੁੰਡੇ, ਪੰਜ ਕੁੜੀ, ਨੂੰਹਾਂ, ਧੀਆਂ, ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇਖਦੇ ਦੇਖਦੇ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਗਿਆ। ਜ਼ਮੀਨ ਵਿਕ ਗਈ ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਨੰਬਰਦਾਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਡੰਗਰ ਚਾਰਦੇ ਵੇਖਿਆ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਡੰਗਰ ਚਾਰਦੇ ਵੇਖਿਆ, ਪਸ਼ੂ ਚਾਰਦੇ ਵੇਖਿਆ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਚੱਲਣੀ, ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਕੱਦ ਦਾ ਸੀ, ਗੱਲ ਚੱਲਣੀ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਬਈ ਬਾਪੂ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਮਿੱਤਰਾ ਹਾਲ ਅਤੇ ਚਾਲ ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਮੱਛੀ ਪੱਥਰ ਚੱਟ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜਦੀ ਹੈ, ਇਵੇਂ ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੱਤ ਮਾਇਆ ਨੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਕਹਿੰਦਾ ਦੁੱਖ ਮੇਰੇ ਸੰਗਲ ਹਨ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਦਿਓ ਵਹਿਰੂ, ਦੁੱਖ ਮੇਰੇ ਸੰਗਲ ਹਨ। ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮਨਮੁੱਖ ਨਾਸਤਿਕ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਲਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹਾਂ, ਸੰਗਲੀਆਂ ਪਾਉਂਦਾ ਹਾਂ। ਉਹ ਫਿਰ ਰੋਂਦੇ ਕਰਲਾਉਂਦੇ ਹਾਏ ਹਾਏ ਕਰਦੇ, ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਦਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ। ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਵੱਡੇ ਉੱਠ ਕੇ ਉੱਚੇ ਬਣ ਕੇ ਕਦੀ ਇਹ ਨਾ ਕਹੋ ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਆਪਣੀ ਬਾਣੀ 'ਚ, ਸਤਿਸੰਗ ਨਾਨਕ ਗਰੀਬ ਟੈ ਪਿਆ ਦੁਬਾਰੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਿਤੇ ਗਰੀਬ ਸੀ, ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਤੇ ਗਰੀਬ ਸਨ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ਾਹੀ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਕਿਤੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਿਲ੍ਹਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਹੋ, ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹੋ। ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੇਮੀਓ, ਇਨਹੀਂ ਕੀ ਕਿਰਪਾ ਕੇ ਸਜੇ ਹਮ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੋ, ਇਨਹੀਂ ਕੀ ਕਿਰਪਾ ਕੇ ਸਜੇ ਹਮ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਮੋਸੋ ਗਰੀਬ ਤੋਂ ਕਰੋੜੋਂ ਪਰੇ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਕਰੋੜਾਂ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਹਨ। ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਜਿਸ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਦਇਆ ਨਹੀਂ, ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਹੀ, ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਇਆ ਕਾ ਪੂਤ। ਸਮਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ, ਗੱਲ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿਣੀ ਹੈ, ਮਾਫ ਕਰਨਾ। ਜੇ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਧਰਮ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਦਇਆ ਪੈਦਾ ਕਰ। ਧਰਮ ਦਾ ਜਨਮ ਦਇਆ ਤੋਂ ਹੁੰਦਾ। ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਖੈਰ ਦਾਸ ਇੱਧਰ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜੇ ਦਰੱਖਤਾਂ 'ਤੇ ਫਲ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਰੱਖਤਾਂ ਦੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਚੁੱਗ ਜਾਇਆ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਦਰੱਖਤਾਂ ਦੇ ਫਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਰੱਖਤਾਂ ਦੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਕਦੇ ਝੁਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਠੋ ਪਰ ਨਾਮ ਜਪਦੇ ਨੇ, ਭਜਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਤਿਸੰਗ ਜੀ ਉਹ ਝੁਕ ਜਾਇਆ ਕਰਦੇ ਨੇ।
अरदास होंदी ना, सारे पढ़ लो। अरदास सुन सुन के छड़न वास्ते नहीं, अरदास सुन के मन विच वसाउण वास्ते है। सिखां दा मन नीवा, सारे पढ़ो, सिखां दा मन नीवा, मत ऊची, मत पत दा राखा, आप अकाल पुरख वाहिगुरु गुरु नानक साहिब। माफ करना की मत सिखां दी, सिख ने अपनी मत दे छड़नी है। एक भांडे च वस्तु तां दूजी वस्तु तां पैंदी है जे पहली वस्तु कढ़ी जाए अपने मन दे विचों। अपनी मन मत कढ़ दिओ ते उत्थे गुरु दी मत धारण कर लो, गुरु दी मत पालो, पढ़ो करो। कृपा जी, गुर की मत तू ले आने, गुर की मत तू ले आने, भगत बिना भो डूबे सियाने। भगती तू बिना, नाम तू बिना बड़े बड़े सियाने डुबदे देखे ने, बड़े बड़े सियाने डुबदे देखे ने। गुरु की संगत दास अर्ज कर रहे हैं, महाराज की बाणी एक तो तुक आउंदी है, सा मत दियो दयाल। सारे पढ़ो, सा मत दियो दयाल प्रभ, सा मत दियो दयाल प्रभ, जित तुम्हें अरादा, मैनू ओ मत दे दियो जिदे करके मैं तेरा नाम जपा, जिस मत ना मैं तेरा नाम जपा। पातशाह कहिंदे, जब लग मेरी मेरी करे तब लग काज एक ना सर, मेरी जायदाद मेरिया जमीना। असी जद भी कुछ गल चलती है, संत महाराज रब्बी जोत संत बाबा ईशर सिंह राणा साहब वाले की कृपा ना, उन्होंने दिता राज भोग रहे। राज राजे दशरथ ने भरत राम नूं दिता सी, राम की जिंदगी सारी 14 साल जंगलों बीत गया। माफ करना, सीता लै गए दसरो, लक्ष्मण मोह सराप। माफ करना गुरु की संगत, कहिंदे राज राम नूं मिलिया, राम राज राम ने नहीं किया, राज तां भरत ने किया। एक बारी कह रहे वैर भरत ने राम दी खड़ाम अयोध्या दे तख्त ते रख के राज किया। ये सब कुछ महापुरखों की कृपा है। फिर आइए, संत महाराज ने बेनती की, गरीबी बड़ी है महाराज, पहली गल दुख बड़ा, मन शांत रहिंदा। पाकिस्तान तो उजड़ पुजड़ के आए सन बजुर्ग, एजुकेशन का बड़ा शौक सी, पढ़ाई दे विच इंटरस्ट सी, पर जो संत महाराज दी दर्शन किए, बुले शाह लिखदा इश्क जिन्हां दे पेश पै गया, ये दुनियावी इश्क नहीं रब्बी इश्क। बाबा फरीद जी ने फरमाया, रत्ते इश्क खुदाए, सारे पढ़ो, रत्ते इश्क खुदाए, रंग दीदार के विसरिया जिन नाम से पोए भारती है। बुले शाह लिखदा, कहिंदा इश्क जिन्हां दे पेश पै गया, ओ घर दे कम्मों गईयां, ओ घर दे कम्मों गईयां, तन्ना बुनना खूज पै गया, नाले पै गईयां बहियां। संतां ने कहा, दुख उत्थे जिथे नाम नहीं, जिथे नाम है याद रखियो सत्संगीओ, जिथे नाम है उत्थे कोई दुख नहीं, जिथे नाम है उत्थे कोई दुनिया का ऐसा सुख नहीं जिहड़ा उत्थे नहीं आ जांदा। खालसा जी, माफ करना गुरु की संगत, बाबा जी जिक्र कर रहे सन द्रौपदी का, 45 को राजसभा में राम नाम सुधे आई। माफ करना, परी सभा दे विच जदों द्रौपदी नूं नगण किया जाना सी, बंदा अकल नूं पट्ठे पाउंदा। एक बारी कह दे वैरू,
किसी धी भैन का विह करना हो तुसी गृहस्थी लोग हो मन दियां कारतां कर दियो इन्ना इन्नी मद मेरा भरा कर दूगा इन्नी मद मेरा साला कर दूगा इन्नी इन्ने क पैसों की मद मेरी साली कर दूगी फलाना रिश्तेदार कर दूगा बेटी की शादी माफ करना सौखी हो जाएगी। जदों मदद करन दा समा हुंदा सारे कहिंदे जी साडा तां हत्थ बड़ा टैट है साडे कोल तां कोई पैसा नहीं साडे कोल तां कोई पैसा नहीं तेरी भरावा मदद कित्थों करिए। जदों सारे दरवाजे दुनिया दे बंद हुंदे ने आ के पातशाह दे चरणां च नक रगड़दा सच्चे पातशाह मेरा कोई नहीं सच्चे पातशाह मेरा कोई नहीं गरीब नवाज मेरे तो ही हो तो ता सच्चे पातशाह नूं कहिंदे कह रहे मेरा कुछ नहीं कोई नहीं सच्चे पातशाह बाणी पढ़ तेनू पहला ही कह रहे ने कहत कबीर कोई नहीं तेरा सारे पढ़ो कहत कबीर कोई नहीं तेरा हर का नाम कीना जपे सवेरा सियाणप छड़ दियो। मैं उर्दू पढ़िया तो नहीं दो उर्दू के शब्द ने ऐन तो गहन कितने तुहानू कापी से लिख के समझावांगे ऐन ऐन इंज पैंदी है ऐन तो अगे आती है गैन गैन के उत्ते एक नुकता लगता है नु अखर दोवें एक वर्गे ने उहदे सिर के उत्ते नुकता लगता नुकता नुकता लगता एक दिन गैन कहिंदी ऐन नू गैन कहिंदी ऐन नू गैन कहिंदी ऐन नू भैणा ऐन कहिंदी गैन नू भैणा तेनू को कहिंदे ऐन ते मैनू को कहिंदे ने गैन ऐने अगो जवाब दिता सुननी भैण गैन माफ करना सुननी भैणा गैन तू माफ करना तू नुकता छड़ दे अपना तू भी ऐन दी ऐन जे तेरे सिर दे उत्ते ना ये तेरी टोची दे उत्ते ये नुकता लग्या ना सियाणप छड़ दे तू भी गैन दी गैन जदों तक सियाणपां रखोगे जदों तक सियाणपां रखोगे मत ते साडी इत्थे तक मारी गई है एक वारी कह दिओ वाहिगुरू एक वारी फिर कह दिओ वाहिगुरू जे असीं गुरु घर आ गए ना आ संगरांद वाले दिन देख लो पिंड च देख दी सेवा दिंदे ने लोकी फलाना सिंह एक रुपया फलाना सिंह दो रुपये फलाना पंज रुपये ते अरदासी आ ना पिंड दा ग्रंथी सिंह अरदास करदा अरदास करदे करदे ना जे ग्रंथी सिंह किसी का ना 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 लवे उत्थे फिर ग्रंथी सिंह नूं पता भी ग्रंथी सिंह ते की गुजरदी है एक वारी कह दे वाहिगुरू उसी अरदास नाल जुड़े हाँ असीं ते अपनी सियाणप नाल जुड़े हाँ भी साडा भी ना आजे किते ना आजे वो कदों आवेगा इत्थे कदों पहुंचेगा इत्थे कहो नानक सब तेरी वड़ियाई कदों पहुंचेगा जन्म लगनगे जे तेनू कदों पहुंचेगा इत्थे कहो नानक सब तेरी वड़ियाई कोई नाउ ना जाने मेरा कोई नाउ ना जाने मेरा कदों पहुंचेगा ये सियाणप कदों छड़ेगा। माफ करना गुरु की संगत महापुरखां नूं बेनती की बाबा जी खैरों गल्लां नहीं दसण वालियां तेरी सूरत रब दी है सूरत गुरु ग्रंथ साहब तेरी सूरत रब दी है सूरत असा रब नूं तक के की लैणा ये गल्लां ने सजना राज दियां असा जग नूं दस के की लैणा कोई वचन कीते गमी वचन सन महापुरखां दे नाल कहन लगे काका बहुत औखा बेनती की महाराज कृपा करो कृपा करो कहिंदे कम होना नहीं कृपा करो मैं बाबा जी आप बख्शिश करो सिर ते मेरे पर हाथ रखो महाराज कहिंदे कहिंदे मान सिंह तू कर जाएगा तेरा हठ बहुत तगड़ा
एक बारी कह दे वाहेगुरू तेरा हाथ हाथ बहुत तगड़ा। सवेरे बहने जपजी साहब का पाठ कर लगे हाँ, नौ बारी साढ़े ना गोडे ए होंगे ने जिम्मे कड़ियाल देना घंटा करिए इधर तो करिए इधर। माफ करना खालसा जी कहते कर जेगा, अज भी साढ़े सिंह जानते हैं माफ करना। सारी रात सीने खिच जिन्होंने खाधी वो टेक आराम नहीं बहते। लगी वाले नेहा की नींदर वो दिन रात पै बहद। भाई वीर सिंह जा रहा है पहाड़ी एरी है, चश्मा वग रहा है, चश्मे चलते रहते हैं। वापस मुड़ के आया चश्मे नू कहिंदा तू अजे भी चल रहा, चश्मे नू कहिंदा तू अजे भी चल रहा, कहिंदा तू पहाड़ा नू चीर के तुरिया उन्हें, कहिंदा चश्मे नू कहिंदा तेरी ते मेरी जिंदगी एक है, तेरी ते मेरी जिंदगी इक्को वर्गी है। वो कहिंदा जिवें तू नहीं रुकता इवें मैं भी तुरिया जा रहा हाँ। करमा पुरखा ने बेनती की संत महाराज नूं, इत्थे संगत बैठी सारी, ना बाबा जी कहिंदे की करेंगा, दसेंगा पढ़ूंगा जी, पढ़ के की करेंगा, मैं बाबा जी पाकिस्तान तो जुड़ गया इन बजुर्ग कोई नौकरी करांगे। कहिंदे फिर की करेंगा, मैं बाबा गरीबी बड़ी घर कोई पैसे चार पैसे कमावांगा। मारे कहिंदे कहिंदे गरीबी तेरी गरीबी, तेरे परिवार की गरीबी, तेरे खानदान की गरीबी, कहिंदे गरीबी तो उन्हां दी भी चक्की जाएगी जिहड़ा तेरी संगत करिया करनगे। अज महाराज गुरु ग्रंथ साहिब दी हजूरी च बैठे हाँ, इट्स प्राइड थिंग फॉर अस या फॉर मी, ये मेरे वास्ते माण की गल है। अज साडा कोई रिश्तेदार तो की, साडा कोई श्रद्धालु नहीं जिहदे घर च एक मोटरसाइकिल ते एक कार ना खड़ी होवे। खालसा जी ये महाराज के बचन सन। खैर गुरु की संगत कहिंदे पैसे की गल, नौकरी पिछे पैसे, कहिंदे मान सिंह अखी वेखेगा माया तेरे अगे पिछे फिरेगी। सतसंग जी दिल्ली का लंगर चल रहा, मर्द की परख किस बिपता की घड़ी होंदी है। कई तो हुण फोन भी करने बंद कर गया, बाहरले कंट्रियां तो भी इत्थों भी कितें सानू बाबा मान सिंह कोई सेवा वास्ते ना कह दे। ओ भुल जाओ कदे राजे का पुत्र बाजारां च जाके मंगदा नहीं, कदे राजे का पुत्र बाजारां च जाके मंगदा नहीं। माफ करना इस तो वड्डा कोई राजा है, तुम ओ सब राजन के राजा। माफ करना आपे आप गरीब नवाजा। लंगर चलदा रहा, चल रहा, चलेगा। एक ने कहा कदों तक चलेगा, मैं कहा तो मैनू पता नहीं, पर गुरु नानक का लंगर नहीं बंद हो सकता ये मैनू जरूर पता है। पर सतसंग जी गल यकीन दी है, गल विश्वास दी है। खैर मैं इधर ना जावा, शरदा मेरे पातशाह गुरु हरगोबिंद सिंह महाराज, अज बाबा मक्खन शाह जिन्हों का गुरु लाधो रे दिन है, जिन्होंने गुरु तेग बहादुर महाराज ने प्रगट किया, आप सारे ने सुनिया दास इधर ना जावे। पर उस मक्खन शाह की शरदा गल शरदा दे चली है, जब प्रगट किया पहला बाइया परखिया, पांच पांच सोने दी मोहरां रख के सतसंग जी बाबे बकाली की धरती से पुजा सी। आख्या भी गुरु दी इत्थे कोई गुरु है, उन्हें कहा गुरु इत्थे गुरु, इत्थे ते जिन्नियां पत्तियां उन्ने गुरु, कली कली पत्ती दा गुरु। कहिंदा जाओ उन्हां गुरुआं नूं कह दो कोई शाहूकार आया अपनी सुखना लाउण आया। माफ करना कहिंदा पिंड बकाले जा के
बाबा मक्खन शाह ने डोंडी दिती पटवा इत्थे कोई जे गुरु है वो अगे दर्शन देवे आ उत्थे बाई गुरु आन बैठे चिट्टे खेस विछा बाई मंजियां लगी हैं चिट्टे खेस विछा के बैठे ने बाइया ताई वेख के मक्खन शाह गया पर घबरा कहंदा ओए बाई ने बाई ने किस समय बेगवाल पंजाब दे चीफ मिनिस्टर ने सरदार प्रकाश सिंह बादल सी उन्हें कहा हर अज हर सिख की सोच बाबा मक्खन शाह वाली होनी चाहिए है। माफ करना गुरु की संगत, बाबा मक्खन शाह वाली होनी चाहिए। बंदा मन का अखा का अन्ना होवे इज नैचुरल थिंग, पर बंदा अकल का अन्ना नहीं होना चाहिए। मक्खन शाह ने सोचा कि बेड़ा तो एक गुरु ने बन्ने लाया, इतने बाई बैठे ने, माफ करना पता कि लगे। मक्खन शाह ने कले कले गुरु दे गए पांच पांच सोने दियां मोहरां रखियां, मत्था टेकिया। कोई कहता शाह जी तुहाडा दिन दुगनी दिन तुहाडी दिन दुगनी दे रात चौगनी तरक्की होवे, कोई वार थब्बे थब्बे दे वार। कहता सारियां नूं सीस नवा के मक्खन शाह गया घबरा उतों बकाले तो बाहर अगे एक पिंड होंदा सी, माफ करना कितने समा बनिया विचार करांगे। उतों बकाले तो बाहर आया पिंडा दे वागी पिंडा दे पाली डंगर चार रहे सन। हाँ उन्हें पुछता काका जी काका इत्थे कोई गुरु है और भी? उन्हें एक सियाना बच्चा सी 15 साल का, उन्हें आखा शाह जी तुहानू कोई गुरु नहीं मिलिया, तुहानू कोई गुरु नहीं मिलिया, ये तो शहर गुरुआं दा। मक्खन शाह कहिंदा गुरु तो मिलिया, जिहड़े गुरु की लोड़ है मैनू, मैनू सच्चा गुरु चाहिए। वो कहिंदे ये तो सानू पता नहीं सच्चा केड़ा तो झूठा केड़ा, तो सच्चे तो झूठे तो कोई मोर लगी होते तैनू दसी है। वह सियाना बच्चा बोलिया आख्या शाह जी और सामने कखा की कुड़िया एक शरदा देखो सिख नू लोड़ है गुरु की। माफ करना गुरु की संगत, सिख लभदा फिरदा गुरु नू, सिख सच नू लभदा फिरदा। अज दा सिख झूठ दे पिछे तुरिया फिरदा, पखंडा पिछे तुरिया फिरदा। आख्या मक्खन शाह नू आख्या शाह जी वह कखा की कुड़िया च एक तेगा कमला रहिंदा, तेगा कमला साढ़े बड़े दसदे ने, साढ़े बजुर्ग दसदे ने, तुहानू इत्थे बैठे नू 27 साल हो गए ने, किसे नाल बोलदा नहीं, उहदियां अखां च हंझू वगदे रहिंदे ने, जां सवेरे बाहर निकलता तो जां शाम नू बाहर निकलता। लोग इट पत्थर भी मारते हैं तो जदों वो बाहर आते हैं उन्होंने लोग कमला कमला कह के तेगा कमला कह कमला कह के उन्होंने मजाक उड़ाते हैं। मक्खन शाह समझ गया असली गुरु उत्थे ही है। फरीदा साबर अंदर साबरी ताने में जलेण होने जी खदाए दे भेद ना किसे देण। मक्खन शाह उत्थे पुजिया अगे माता नानकी गुरु तेग बहादुर जी मारदे माता। नानकी शब्द गुरु घर दो वारी आया है, एक नानकी गुरु नानक साहब की वड्डी भैन दा ना बेबे नानकी सी, दूजी वारी नानकी शब्द गुरु नानक गुरु तेग बहादुर मार दी परम पूजनिक माता दा नाम बेबे नान माफ करना माता दा नानी ना नानकी से। इतिहासकार लिखदा कहिंदा गुरु तेग बहादुर मार दी तपस्या दी हद नहीं पर माता गुजरी दे सबर ते संतोख दी हद नहीं। माफ करना सतसंग जी कहिंदा किसे दी धी भैन दे 2 साल बच्चा ना होए
तीन साल बच्चों में चार साल बच्चा हो सहरे परिवार को फिक्र पै जाता पेके परिवार को फिक्र पै जाता माफ करना सहरे परिवार सोचता खबरे दे बच्चा होना कि नहीं होना कोई होर थान देख लीए पर इतने सबर देखो वो भी फुरना बेबे ना माता नानकी का बनिया सी गुरु तेग बहादुर महाराज बेनती की भाग जी मेरा पोतरे का मूँह वेखण दिल करता माफ करना साध संघ जी फिर उत्थे मर्द अगंबड़े ने ही अवतार धारण करना सी साध संघ जी जाके नमस्कार की माता जी मैं बड़ी दूर चल के आया हूँ आया दूर चल के तकी तो सरना है जी आसा रखी चित मैं मेरा सब दुख गुआए जी माता जी मैं गुरु साहब मिलना माता ने आके मैं देख दी कि समाधि च ना बैठे हो जिमें कई दिन चोट लग जाते गल कमीज या कुरता कढ़ के एक पासे रख दें मक्खन शाह आखे बैठो माता जी भोरे च गए थले भोरा सी ते माफ करना अगे गुरु तेग बहादुर महाराज वस्त्र उतार के बैठे सन पेट ते जख्म सी माता ने आख्या भाग जी कोई सेठ आया कहिंदा मैं गुरु साहब दे दर्शन करने गुरु साहब मिलना आख्या माता तू उन्हूं कानू रोकिया शरदालू हिरदा बड़ा नरम होंदा शरदालू हिरदा गुलाब दे फुलां दीयां पत्तियां तों भी नरम होंदा माता कानू रोकना सी उहदी इंतजार तां मैं कर रहा चरण शरण गुर एक पेंडा जाए चल सतगुर कोट पेंडा आगे होए लेत है मक्खन शाह दा अगे वधना मक्खन शाह माता नानकी ने आख्या जी जाओ बख्शिशां दे दरवाजे खुल गए ने मक्खन शाह जद गया मन दी वस्ता नाम कुमारी नानका चढ़ी रहे दिन रात हजूर दे चेहरे दी लाली देख के लाल रंग तस्कोर लगा जिसके बड़ा भागा मैला कदे ना होवी ना लागे दागा कहिंदे मक्खन शाह सोचा कि पहले गुरुआं वांगू इस गुरु का रंग भी रोटियां खा खा के पदार्थ शाह खा खा के लाल ना आया होवे पर कर लेनी चाहिए सोने दी मोहरां विचों पांच सोने दी मोहरां कढ़ के ते मार दे चरणा ते नमस्कार कर लगा महाराज ने कहा मक्खन शाह गुरु घर च माया का तो कोई घाटा नहीं गुरु घर च माया का तो कोई घाटा नहीं इतने माया तो गुरु घर की दासी है पर मक्खन शाह आ की लगा कर तू सा गिनती भी उन्हें बाहियां लगा कर पखंडियां लगा कर आख्या मक्खन शाह मेरा मोढ़ा दे देख माफ करना बेड़ा मक्खन शाह था जद गया सी डोले खा माफ करना जिन्हें गुरु पीर सी उन्हें दुनिया दे लेते आ ज्यो ज्यो बेड़ा डोलदा ओदा मन गया घबरा नाल दे साथी ने पुछदा कोई होर भी गुरु पीर है कई लोग कहिंदे कि मक्खन शाह अज दे चुंज ज्ञानी कहिंदे ने पहला ही गुरु घर दा शरदालू सी जे पहला मक्खन शाह गुरु घर दा शरदालू हुंदा फिर मक्खन शाह नूं लभण दी की लोड़ सी एक बारी कह दे वैरू लभण दी की लोड़ सी माफ करना उन्हें आख्या जी नाल दे साथियां क्या गुरु नानक दी गुरता गुरगद्दी ते अठवीं जोत गुरु हरकृष्ण महाराज विराजमान सन आप निरंकार दे देश में चले गए ने आप जाते जाते वचन कर गए ने बाबा वसे विच बकाले बकाले अपनी संगत आप संभाले माफ करना गुरु हरकृष्ण गुरु हरगोबिंद सिंह महाराज पुत्र नूं गुरता गुरगद्दी ना दे गए पोतरे नूं दे गए सन इत्थे गल उमरां दी नहीं है गुरु हरा साहब गुरु हरगोबिंद सिंह महाराज दे पोता जी लगते सन अगे माफ करना
गुरु हरकृष्ण महाराज दुनियावी तौर पर गुरु की संगत गुरु तेग बहादुर महाराज के पोता जी लगते सन ते दादे नूं बाबा भी कह देंदे ने बाबा बसे विच बकाले सतसंग जी उन्हें कहा जी एक बकाले दे विच इशारा कर गए उन्हें 500 कहिंदा 500 मोहरां चढ़ावांगा मेरा बेड़ा बन्ने ला माफ करना मेरा बेड़ा बन्ने ला कहिंदे उहदा बेड़ा जिहड़ा डोले खांदा बेड़ा सी उहदा बेड़ा बन्ने लग गया लग्या मन विच चढ़ गया चाह पहुंचा विच बकाले दे सब गुरु गुरुआं दे दर्शन कीते पर सब गुरु ले अजमा फिर गुरु तेग बहादुर मर दे कोल जुर गया माफ करना गुरु की संगत अगे जाके मत्था टेकिया 505 मोहरां रखिया महाराज ने आख्या माया दा ते घाटा नहीं गुरु घर आख्या मक्खन शाह ये की कर रहे तू कर की रहे माफ करना साड़ी गिनती में ना पखंडियां ही कर रहे हैं आख्या अजे ते तेरे बेड़े नूं बन्ने लाउण लगे जेड़े मेरे मोढ़े दे उत्ते जख्म ने ये आले ने और मेरे खुले मेरे खुबे केल जहाज दे मेरे खुले मेरे खुबे केल जहाज दे सतगुर दित्ती पिठ को आ माफ करना मक्खन शाह चाह चढ़ गया मार्ग ने मक्खन शाह ये रकम न कर सुख के 500 चढ़ावे 5 मोहरां वेख साडा मोढ़ा छिलिया 500 चढ़ावे 5 वेख साडा मोढ़ा छिलिया 500 चढ़ावे 5 महाराज ने कहा मक्खन शाह अज ते मेरे मोढ़े ते जेड़े तेरे जहाजा दे किल खुबे ने अज ते जखम भी आले ने मक्खन शाह ने आख्या महाराज मैं तुहानू प्रगट करांगा उस जमाने की बोली सी सतसंग जी इन्हें कहा मैं तुहानू प्रगट करांगा गुरु लादो का मतलब है कि गुरु लभ गया गुरु लादो का मतलब है गुरु लभ पिया मैं तुहानू प्रगट करांगा महाराज बार माफ करना झूठ दे सिक्के चल रहे ने गल शरदा ते चली तो किसी श्रद्धालु नू ना चंगे नू जे आदर भावना ना कीती जाए इहदे सत्कार कराउण वास्ते आउंदे ने चाह पानी ना पुछया जाए प्रशादा ना पुछया जाए मैं ते संतां दे डेरे गया सी मेरी ते संतां ने बात ही नहीं पुछी शरदा दे गल चल रही है महाराज ने बेनती की मैं तुहानू प्रगट करांगा गुरदेव कहिंदे मक्खन शाह जिहड़ा सानू प्रगट करूगा उहदा गुरु नानक की दरगाह दे विच मूंह काला होवेगा प्रगट हो के मेरे पिता गुरु हरगोबिंद सिंह महाराज नू जंग लड़ने पैने प्रगट हो के मेरे दादा गुरु अर्जन देव महाराज नू तत्तियां तवियां दे बहना पिया मक्खन शाह सानू जिहड़ा प्रगट करेगा उहदा मूंह गुरु नानक की दरगाह विच काला होगा आखे महाराज इन्नी की गल है बाहर आया भूरे तो माता नानकी नू आख्या माता जी एक कम कर दियो आख्या दसो पुत आख्या माता जी ते रोटियां पकाउंदे हो वो तवा कित्थे है उन्हें की करना है कि मत मैनू तवा चाहिए तवे दे थल्यों कालख ला के ओ जमाना मक्खन शाह होए
जिदा उस जमाने च 500 समुद्री जहाज चलता सी। वह बंदा मक्खन शाह जिदा हर समय 500 शस्त्रधारी नौकर वो ना रहा सी। माफ करना मूँह करके कला तो गुरु तेग बहादुर महाराज के चरण च आया तो गुरु साहब ने आख्या मक्खन शाह की किया आख्या महाराज थोड़ा वचन पूरा किया तुम्हें क्या जी कि गुरु नानक की दरगाह थोड़ा वह मूँह कला होएगा जोड़ा सानू प्रगट करेगा। आख्या महाराज कृपा करके एक गल दसो थोड़े तो वड्डी भी कोई गुरु नानक की दरगाह हो रहा है। अज गुरु लाहौर दिवस मनाया जा रहा साध संग जी शरदा शरदा बनाओ मिल सब कुछ जाएगा पातशाह शरदा ही वेखते ने। सो साध संग जी सारिया संगत वाद तो वाद समा गुरु चरणों में लाया करो। महाराज भाई डरौली के इलाके च गए ने गुरु हरगोबिंद सिंह महाराज माफ करना दोपहर के दरबार लगे ने। एक भाई कैंठा सी अखा तो अन्ना सी अंधा सी अगे जंगलों के राह होंगे सन पग डंडियां होंदिया सन इन पता लगा गुरु साहब आए ने सात संग जी ये भी हाथ सोटी फड़ी है गुरु साहब के दर्शन करने वास्ते आया। सात संग जी जो महाराज दर्शन करने वास्ते जा रहे हैं कदे खब्बे डिग पैंदा कदे सज्जे डिग पैंदा क्योंकि नेत्र नहीं सन। कई लोग कहंदे कहंदे आ अंधला जा तुरिया जांदा ये भला गुरु साहब को कदू जाएगा कदू पहुंचेगा और वारशाह जे किसे दे हो रही है वारशाह जे किसे दे हो रही है पै जाएगी अंत नूं शर्म पारी पै जाएगी अंत नूं शर्म पारी किसे दे बन जाओ गुरु ग्रंथ साहिब दे चरणां जाओ मत्था टेको जिन्ना मर्जी समा मुश्किल दा होवे महाराज दे चरणां जाके निमाणे हो के बेनती करो मर मैं कित्थे जावां तू तैनूं छोड़ जाइए प्रभ कह धर तेरे घर नूं छड़ के कित्थे जाइए आन ना बिया तेरी समसर तेरे वर्गा कोई होर है ही मैं जावां कित्थे। कहंदे ने भाई कैंठा कदे खब्बे डिगदा कदे सज्जे डिगदा शरीर पछिया गया जंगली कंडियां दे नाल माफ करना इधर गुरु हरगोबिंद सिंह महाराज साध संग जी बिना दसे सिखां उठ खलोते हुए माफ करना घोड़ा तैयार सी पलाकी मार के घोड़े ते सवार होए सिखां ने देखिया बाबा बुढ़ा जी वर्गे सिखां ने भाई पुराने ते भाई जेठे वर्गे सिखां ने देखिया गुरु साहब किधर चले गए ने सिखां ने अपने घोड़े पिछे ला दिते अगे भाई कैंठा कहंदा ठीक लोकी ठीक ही कहंदे ने ये अंधा कदों पहुंचेगा ये अंधा कदों पहुंचेगा गुरु साहब के चरणों च। वो बैठा सिर ते हाथ रख के रो रहा सी महाराज कहंदे कैंठिया कैंठिया मैं आ गया मैं कैंठिया आ गया महाराज घोड़े तो थले उतरे भाई कैंठे ने बांह तो फड़किया फड़िया गल ना लाया कैंठिया तू इन्ने चित छोटा कर लिया। वो बचन सुन सुन के गुरु हरगोबिंद सिंह महाराज दे भाई कहंदा कहंदा सच्चे पातशाह तेरे बोल किन्ने मिठे ने माफ करना समा नहीं आग्या दे रहा। मन मोलिया प्रीतम मेरा तू मिठे मिठे बोल लाने मन मोलिया प्रीतम मेरा मिठे मिठे बोलाने बोलाने।
सतगुरु पातशाह तेरे बोल बड़े मिठे ने, सतगुरु सच्चे पातशाह मिठ बोलड़ा जी और सज्जन स्वामी मोरा, और संभल थकी जी और कदे न बोले कौड़ा। गरीब नवाज कदे इन्हां अखां दे विच रोशनी हुंदी ते जिस मनमोहनी मूर्त दे बोल सुन रहा अज मैं उहदा रज के दीदार कर लैंदा। महाराज ने कहिंदिया बस इन्नी की गल है, गुरु ते सिख तों कोई पर्दा ही नहीं रखता। एक बार कह दिओ गल है, कोई गल बस इन्नी गल कहिंदिया, गुरु ते कदी सिख तों कोई पर्दा ही नहीं रखता। भाई कहिंदिया इंज कर दर्शन करने ने, दर्शन को लोचे सब कोई पूरे भाग प्राप्त हो जी। आख्या कहिंदिया साडे चरणा दे जुड़े थे हाथ फेर के ना नेत्रां दे फेर। जंगल सी सिख पिछे सन, पिछा करदे आ रहे सन। भाई कहिंदे ने जदों गुरु हरगोबिंद समर दे चरणा दे जुड़े थे हाथ फेरे, हाथ अखां दे लाए, अखां दे विच रोशनी आ गई। हाँ शरदा अखां च रोशनी आ गई। माफ करना मारे कहिंदे कहिंदिया कुछ मंग लै। इन्हें आख्या महाराज कृपा करोगे दियोगे? आख्या महाराज पहली बार तुहाडे दर्शन कीते ने, दुनिया ते मैं किसे किते दुनिया ते मैं किसे इस्त्री पुरश मर्द नहीं दर्शन नहीं कीते। महाराज मैं चाहना जो तेरी मनमोहनी मूर्त दे दर्शन कीते ने ना, ये दर्शन तू बगैर मैं किसे होर दे दर्शन ना करा। जे तू मित्र साजड़ा, माफ करना जे तू मित्र साजड़ा एक भोरी ना या पाई मदातड़ी। माफ करना महाराज कृपा करो। पातशाह कहते की जानना? आख्या महाराज ये अखां वापस ले लो। अखां वापस ले लो मार, मैं किसी होर देना नहीं चाहता। आख्या भाई कहते तू की मंगिया? हां महाराज मैं जो मंगिया ठीक मंगिया। पातशाह कहते कैंठिया गुरु अपने सिख दे बख्शिश करके बख्शिश कीती वस्तु वापस नहीं लेंदा, बख्शिश कीती वापस नहीं लेंदा। आखे अच्छा अच्छा महाराज जी। आखे महाराज तुसी अखां वापस न लो, हुण इंज करो मेरे ते कृपा कर दिओ, मैनू इस होर जीवन दी लोड़ नहीं। जिथे ओह बख्श कीती इह भी कर दिओ, मैनू होर जीवन दी कोई लोड़ नहीं, मैं होर जिंदगी नहीं जीवना चाहुंदा। आखे अच्छा भाई कैंठिया लेट। भाई कैंठा लेटिया, मार ने सिर ते हथ रखिया, ओदी रूह बेबान च बैठ के सचखंड नूं चली गई। इह है सिख दा जीवन, पर सिखी दा घर बड़ी दूर है। सतसंग जी माफ करना, गुरु की संगत महाराज जंगल दियां लकड़ियां कट्ठियां कीतियां गुरु हरगोबिंद महाराज ने, कि ना भागाणा सिख होएगा। महाराज ने उहदा अंगीठा तैयार करके उत्ते भाई कैंठे दे शरीर नूं रखिया, अपने हत्थी सतसंग जी अगन भेट कर दिता। पातशाह कले पड़ी जांदे सन, जिनी नाम त्या मुख उजले ने कीती चुटी।
उधर सिख भी आ गए, सारे भेद का पता लगा, राज का पता लगा। ये शरदा साध संगत जी पिछले समय च बहुत कुछ वेख्या सी। उदों एक लिखी सी गजल, मेरे यारा चंगा तुम चंगा होया तू मैनू अजमा के वेख लिया, तू मैनू अजमा के वेख लिया, ये भी चंगा होया तू मैनू ठणका के वेख लिया। सतसंग जी चढ़ती कला चाहुंदा ते माफ करना, जिन्ने दुख आउंदे ने जिन्नियां अड़चना आउंदियां ने उन्नी चढ़ती कला हुंदी इंसान दी। गुरु घर आया करो, नाम जपया करो, भजन करिया करो। सतसंग जी ये समा नहीं जे लभना, समा निकल जाना, आप सारे ही दूरों नेड़े आयो, तुहाडा सारिया का धन्नवाद। हुम हुमा के आया करो, ए जदों गुरु घर जाते हो ना तुहानूं लोकी पुछन गुरु घर आउंदे हो कित्थे गए सी जी, असीं गुरु ग्रंथ साहिब दीआं बख्शिशां लैण गए सां, असीं महाराज दीआं मीरां लैण गए सी, असीं महाराज दीआं रहमतां लैण गए सी। सतसंग जी समा गुरु चरणां विच लाया करो, गल्लां इत्थे की ने, इत्थे सब कुछ है। इंग्लैंड दे विच किसी के बच्चे दीआं दोवें अखां जांदियां रहियां, दोवें कन्न कन्न जांदे रहे, सुनना बंद कर गया। सतसंग जी जबान भी काम बंद करके गूंगा हो गया। सतसंग छोटा सी बच्चा सी, कोई 5 साल का, वो पैरों तो चलन भी रह गया। साढ़े भाई अमरीत सिंह उहदा भतीजा दिल्ली वालों का, कहिंदा बाबा जी कोई बच्चा सी। मैं कहा कोई नहीं गल फिर कर दें सरकार नाल गल, एक बार कह दे वाहिगुरू। सरकारां तो तुसीं बड़ियां वेखियां ने, पर जिस सरकार दे असीं मैंबर हाँ वो सरकार है जिहड़ी सारी दुनिया ते कम करदी। खालसा जी माफ करना, दास ने कहा घबरा ना सब ठीक हो जाएगा। एक संपड़ पड़ उत्थे अपने तीना साहब सतसंग जी रखवाया गुरद्वारा सचखंड ईश्वर प्रकाश, एक पाठ इत्थे रखवाया। तीजे दिन फोन आ गया, कहिंदे बाबा जी काके ने अखां खोल लईआं, देखण लग पिया, काका सुन लग गया, काका कुछ बोलन भी लग पिया। हुण कहिंदे ने बाबा जी काका दौड़िया फिरदा। सतसंग जी घर तां तेरे सब कुछ है, कहिंदे गुरु घर की है, मनमुख वास्ते कुछ नहीं, निंदक वास्ते कुछ नहीं, सतसंग सागत वास्ते कुछ नहीं, गुरसिख लई सब कुछ, गुरमुख लई सब कुछ, सिख लई सब कुछ, घर तां तेरे सब कुछ है। सारे पढ़ो, घर तां तेरे सब कुछ है, जिस देह सो पावै देंदा किनू है, जिहदी शरदा उत्ती जिस देह सो पावै, सदा सिम सलाह तेरी नाम मन वसावै। इन्ने शब्द प्रमाण होइयां भुलां दी माफ़ी, रब्बी जोत संत बाबा ईश्वर सराड़ा साहब वाले उन्हां दी माफ़ करना, ये याद बरसी 5 सतसंग जी माफ़ करना। 15 सितंबर नूं सारी रात दा रहन सभाई कीर्तन होएगा, दोपहर वेले कीर्तन शुरू हो जाएंगे, 16 नूं सवेरे अमृत वेले कीर्तन दी समाप्ति होएगी। हुम हुमा के दर्शन देने, समा लाया करो, यही समा साडा सतसंग जी लेख विच आउणा, जिहड़ा समा सतसंग च लग जाए। सो सतसंग जी ओही वेला सफला है, ओही वेला सफला है, ओही वेला जो जातरी विच लग गया, ओही वेला
सुन लगे जब मेरी बिच लग गया जो जाद तेरी बिच लग गया वही मेरा सुनना है याद तेरी भाई कड़ी सुलखनी सौ नाल विहावै इन्ने शब्द प्रवान पूरियां भुलां दी माफी सत्संग फिर आप जी दे इत्थे पूर्णमाशी वाले दिन दर्शन होंगे अगे पिछे भी असीं आउंदे रहने आ 5 सितंबर दा प्रोग्राम नेड़े लगदा छोटियां झलियां बड़ियां झलियां बड़ियां झलियां पिंड है 11 बजे तो लैके 1 बजे तक कीर्तन होगा दिन ऐतवार है इत्थे भी तुसीं लाह लै सकदे हो असीं देखिया बड़े इलाके संत घूमे ने पर सत्संग जी बथेरियां दौड़ा मारियां सभना ने पर इलाका फिर एक बार पिछे गया है एक बार फिर इन्हां पिंडां दे विच दसां पिंडां विच दो तीन दिन दे प्रोग्राम रख के सत्संग जी फिर इन्हां पिंडां दे विच जिहड़े नौजवान कुराहे पै गए ने उह सत्संग जी उन्हां नूं फिर गुरु दे राह ते लियांदा जावे इन्हें शब्द प्रवान थोड़े समय की गल है सत्संग जी भावें गोडे साथ नहीं देंदे पर शरीर तो बड़ा उस तरह बड़ा आवाज़ के फर्क नहीं पिया नहीं तो इस उम्र जाके तो वड्डे सत्संग जी तोते उड़ जाते हैं ये सारी गुरु ग्रंथ साहिब की कृपा है हुई भुलों की माफ़ी तो आप सारे ही बड़े भागा वाले समा लाया करो है समा लाया करो सारे सत्संग समा लाया करो सारे काम छड़ के आया करो माफ़ करना सत्संग जी इन्ने शब्द प्रवान वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।